कि मैं वो नहीं जो फीकी स्याही से कोरे पन्ने पर खोखले अल्फाज लिखता है, कि मैं वो नहीं जो फीकी स्याही से कोरे पन्ने पर खोखले अल्फाज लिखता है, मैं वो हूँ जो दिल के लहू से सच्चे जज्बात लिखता है। बोलते हैं हजरत हजरत हजरत, चलो एक कहानी सुनाता हूँ, मेरी दास्तान मोहब्बत मेरी जुबानी सुनाता हूँ। एक लड़का था एक लड़की थी, दोनों को हुई थी मोहब्बत, शायद दोनों की किस्मत चमकी थी। लड़के की जेब में पैसों की थोड़ी कड़की थी, उसके पास नहीं थे इतने पैसे कि उसकी जान को दुनिया की शानो शौकत दे सके, शायद इसी बात पर उसकी जान उससे भड़की थी। सुनिए आगे क्या हुआ, फिर क्या होना था, फिर क्या होना था, हुआ वही जो दुनिया का दस्तूर है, मोहब्बत बस नोटों के आगे मजबूर है। उसके प्यार ने उससे बेवफाई कर दी और उसके दिल से इसकी सफाई कर दी, सॉरी, उसके प्यार ने उससे बेवफाई कर दी और उसके दिल से इसकी सफाई कर दी। वो रोता रहा कई दिनों तक, उसकी जान किसी और के करीब हो गई, एक और आशिक की मोहब्बत शहीद हो गई। वो आशिक आज भी अकेले रोता है, उसकी यादों का बोझ अकेले ढोता है। वो आज भी रातों को तन्हा अंधेरे कोने में बैठकर उसकी यादों में शायरियां पिरोता है। तो ये कहानी थी एक कि शायर कैसे बना, वो शायर में नहीं, कोई और है वो। तो इसी कहानी में एक से शायरी कुछ भी बोल सकते हैं, मेरे को पता नहीं होता कौन से कौन शायरी कौन क्या। सुन लो, तू चली गई तो मेरी कलम से मोहब्बत हो गई, कभी ढूंढा करता था रोशनी तो अंधेरे से दोस्ती हो गई। बातें करते थे कि कयामत तक वफा करेंगे, वो बातें महज बातें ही रह गई। अब जुदाई का आलम सुनिएगा कि जब बिछड़े हम तब ये नाइंसाफी मेरे साथ हुई, जब बिछड़े हम तब ये नाइंसाफी मेरे साथ हुई, तेरे हिस्से में मेरी रूह मेरी वफा मेरा एहतराम आए, और मेरे हिस्से में तेरी यादें खाली डायरी और ये कलम रह गई। ये जो छत पे बैठे थे, मस्त मौसम हो रहा था, वो और उसके दोस्त बैठे थे, वो उसको समझा रहे कि भाई मूव ऑन कर, मेरी ये फ्रेंड है इसके नंबर दे रहा हूँ, भाई क्या यार, है ना। तो फिर शायर तब बोलता शायर उनसे कि किसी के समझाने भर से ही हम तुम्हें भूल पाते तो क्या ही कहने हो जाते, चंद लफ्जों से ही जो ये हाले दिल बयां हो जाते तो क्या ही कहने हो जाते। एक ख्वाब था मेरा कि पढ़ूं निकाह तुम्हारे साथ, एक ख्वाब था मेरा कि पढ़ूं निकाह तुम्हारे साथ, और तुम कबूल है कबूल है कबूल है बोलकर मेरे हो जाते। अगर जो मेरे ये सारे ख्वाब बस देखने भर से पूरे हो जाते तो क्या ही कहने हो जाते। कि वो गंगापुर की यादें आज भी सताती है एक लड़की जो दिखती तेरे जैसी, वो मेरे सपनों में रोज रोज आती है, मुझे खबर नहीं वो तू है या कोई और है, लगता है मेरे मन का ही शोर है वो मेरे दिल की खामोशी का, शोर है वो मेरे मन की उदासी का, शोर है वो मेरी मोहब्बत की फांसी का, शोर है वो तेरी चिकनी चुपड़ी बातों का, शोर है वो तेरे झूठे अल्फाजों का, शोर है वो मेरे सच्चे जज्बातों का, शोर है वो। तुम्हारे गालों पर आंसुओं की नमी ये बताती है कि आज भी तुम्हें मेरी याद बहुत आती है, और रोकर भी जो तुम भुला नहीं पा रही हो अपने गमों को, कहा था ना मैंने इंसान से ज्यादा उसकी यादें रुलाती है। तुझे भी याद तो वो होगी अपनी आखिरी मुलाकात, जब होनी थी हमारी आखिरी बार बात, जब छूटने वाला था 2 सालों का साथ, मेरी आंखें भी आंसुओं से भर रही थी, तू थोड़ी दूर ही रो रो के सिसक रही थी, तेरा हाल देख लग रहा था शायद तेरे साथ मोहब्बत भी रो रही थी। मुझे पता है तूने कोशिशें भी की नहीं, तुझे पता है मैंने कोशिशें बहुत करी, मुझे पता है अब सारे तेरे बारे में, दिल में मेरे मोहब्बत अभी मरी नहीं, तभी तो बाद तेरे जाने के मैंने फिर से मोहब्बत कभी करी नहीं।
तेरे जाने के बाद हसर कुछ ऐसा हो चुका था, पहले जो मैखाना था अब वो घर हो चुका था। मैं तेरी यादों में पूरा खो चुका था, फिर पीछे से आवाज़ आई किसी की तो उसने बताया कि तेरी यादों से मेरी रिहाई का वक्त हो चुका था। पी चुका हूँ तेरे सारे गम के प्यालों को, खो चुका हूँ मेरे सारे उन ख्यालों को। तुझसे पूछने की ख्वाहिश थी बस एक कि अब कौन सहलाता तेरे रेशमी उन बालों को। पता नहीं ये तूने खेल कैसा खेला है, मेरे अंदर तो लगा गमों का ही मेला है। नजरे घुमा के जरा देख तो सही, ये तेरा डीजे आज भीड़ में भी कितना अकेला है। क्या कमी रह गई थी मेरे प्यार में जो तू यूं खेल गई मेरे जज्बात से। तुझे क्या पता होगी कीमत सच्चे प्यार की, तूने तो तोल दिया पैसों की औकात से। धन्यवाद।